गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज फिफ्थ डे चालू हो गया है और जो एंटीबायोटिक कल लगी थी नोडोफॉक वही आज भी लग रहा है, शाम में भी वही लगेगा। देख सकते हैं चिक्स वगैरह भी ग्रोथ सबका सही जा रहा है। रात में एक बार लाइट गोल हो गई थी जिसकी वजह से टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हुआ। दाना लगभग लगभग सभी खा पी करके ख़त्म। चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए देखते हैं थोड़ी देर बाद क्या कंडीशन रहते हैं। हाय फ्रेंड्स, आज आपको चिक्स को कैसे एक्टिव बनाए रखना है वो भी बिना मेहनत किए, जिसमें उनका ग्रोथ भी प्रॉपर होगा और उनको स्ट्रेस भी नहीं होगा। उसके लिए हमने 3-4 पन्नी या फिर गुलाबी रंग के कागज़ का भी उपयोग कर सकते हैं। वैसे अखबार और अदर चीज़ों का उपयोग किया तो शायद उन्हें गुलाबी रंग ज़्यादा पसंद आते हैं। अब जैसे ये जो पन्नी है इसको मैंने इनके ऊपर रखा, देखिए। अब ये ले करके भागना शुरू। अब ये जहाँ जहाँ जाएंगे वहाँ वहाँ के चिप्स इनके पीछे और बाकी सब एक्टिव। अब जैसे ये जो झुंड है इसके ऊपर भी अपन ने ऐसे रख दिया। तो कम से कम आधा एक घंटे के लिए आप फ्री हो जाते हैं। देख सकते हैं सभी दाना पानी में भी लगे हुए हैं। अभी रात के 11:30 हो रहे हैं और सभी के सभी चिप्स आपको एक्टिव दिख रहे हैं। तो इससे क्या है, जब अपन ने उठाया नहीं है और ये अपने से उठ रहे हैं तो इसमें क्या रहता है कि जैसे अपन हटाने जाते हैं या फिर हिलाते हैं बार बार तो इनको स्ट्रेस होता है, जो इनके ग्रोथ में या फिर फीडिंग में भी अंतर लाता है। तो इस तरह से क्या है, खेल कूद भी रहे हैं और एक्टिव भी हो रहे हैं। अपने को ये चीज़ अच्छा लगा। अब आप लोग भी देख सकते हैं ट्राई करके। हाय फ्रेंड, अभी रात के 3:27 हो रहे हैं और पूरे फॉर्म में चहल पहल बनी हुई है। आज मुश्किल से मुश्किल दो 2 टाइम्स मैंने मतलब कि चिक्स को हटाया है। बाकी जो भी दबने वाला जो प्रॉब्लम है वो भी अब नहीं है। और जब से
पॉलीथीन वाला आइडिया यूज़ किया हूँ तब से किसी को हटाने की भी ज़रूरत समझ में नहीं आई। आज थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई कि अपने 3 हाइलोजन और 3 200 वाट का बल्ब फ्यूज हो गया, लेकिन फिर भी अंदर का जो टेम्परेचर है फुल्ली कंट्रोल है। और अब चिक्स का जो येलो कलर है वो भी अब धीरे धीरे वाइट में कन्वर्ट हो रहा है। आप देख ही रहे हैं कि पूरी जगह पानी भी आज ठीक उठा है। अब जैसे यही वाला चिक्स है अभी बल्ब के सामने, इसलिए येलो कलर का दिखता होगा। चलिए एलईडी के पास ले जाके दिखाता हूँ। लेकिन इसमें भी अनइवन ग्रोथ आ रहा है, औरों की अपेक्षा बहुत छोटा है। आपने सोचा होगा इसके ऊपर से फेंक दिए, लेकिन 2 से 3 इंच मोटी भूसी है, इसलिए उछलने कूदने में कोई प्रॉब्लम नहीं है इनके। अभी सिर्फ एक गैस ब्रूडर जल रहा है और आज बाहर का भी मौसम ठीक ही है। अगर ये पॉलीथीन वाला आइडिया अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें कि और भी अदर अपने जो भी पोल्ट्री फार्मर्स भाई लोग हैं उन तक भी ये संदेश जाए। और एक बार अपने फॉर्म पे ट्राई ज़रूर करके देखिए। मेरे को तो अच्छा लगा और मैं तो सोचा हूँ कि रेगुलर ही करने का। ठीक है, चलिए थोड़ा सा आराम किया जाए। गुड नाइट, धन्यवाद।